नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में फिर से एक बार। दोस्तों, आज है हमारे पास ये बोट का स्पीकर 1200F। इसमें दोस्तों बेस कम आ रही है। ये दोस्तों दिल्ली मार्केट से मेरे दोस्त ने ख़रीदा था 1000 रुपये में। तो इसको देखते हैं कि इसमें कुछ सामान चेंजेस तो नहीं है, क्योंकि दिल्ली मार्केट में सामान सेकंड हैंड सामान भी ओरिजिनल मिलने के बहुत चांसेस कम होते हैं। फिर भी इस बार इसको खोल के चेक करेंगे कि इसमें क्या सामान मिसिंग है और बेस कमाने का क्या रीज़न है। तो दोस्तों, मैं ये वीडियो में एंड तक फुल डिटेल में वीडियो में आपको दिखाऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसे खोलने के लिए स्ट्रैप होल्डर निकालने पड़ेंगे। तो चलिए हो गया। तो इसकी जो ये रिंग लाइट है, इसका जो ये कवर है, ये निकाल लेते हैं। इसके बाद दोस्तों इसमें 2 बोल्ट लगे होते हैं यहाँ पे, वो भी हम खोल लेते हैं। उसके बाद दोस्तों ये टिप बटन स्ट्रैप है, इसको भी निकाल लेते हैं। कम पूरे केयरफुली इसको बाहर निकालेंगे। ये दोस्तों अच्छी तरह से चिपकाया हुआ है गोंद से, तो इसको भी हम उतार लेते हैं। और तो उसके बाद इसमें लगे हैं 8 नट, 8 इस साइड और 8 बोल्ट इस साइड। तो चलिए धीरे धीरे करके इन बोल्टों को भी खोल लेते हैं। ये दोस्तों इसका बेस रेडिएटर। चलिए इसको भी खोल लेते हैं। 8 बोल्ट इसके लिए हमें चाहिए लंबे वाले। हमें दोस्तों ये भी हटाना पड़ेगा। इसको हम बहुत ही सावधानी से निकाल लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये है इसके अंदर का असेंबली। ये अपना एम्पलीफायर कार्ड, और इसमें लगे हैं 4 ओम 12 वाट के 2 स्पीकर, और इसमें बैटरी रिप्लेस की करके डाली हुई है। एक बार इसका बैटरी वाला भी कंपार्टमेंट भी खोल के देख लेते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये है इसका आईओ कंपार्टमेंट। दोस्तों, इसमें जो बेस वाली प्रॉब्लम आ रही थी, इसके लिए हम एक बार इसकी सारी सील चेक करेंगे।
तो इसमें दोस्तों एक सील एक बार हम लगा के देख लेते हैं, जो सील निकली पड़ी है, शायद इससे कुछ काम बन जाए। दोस्तों ये इसका टूटा हुआ है, हो सकता है इस वजह से एयर लीकेज हो रही हो। बाकी स्पीकर की कंडीशन तो एकदम अच्छी है। इसको हम एक बार फिक्स करने की कोशिश करेंगे। तो फिक्स करने का दोस्तों एक बार हम दूसरा भी चेक कर लेते हैं। तो दूसरे वाले ओके हैं बिल्कुल। तो इसको लगा देते हैं वापस से। दोस्तों हमने चारों बोल्ट अच्छे से लगा दिए हैं। इसके एक बार अच्छे से क्लीन करके इसको वापस फिट करते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट अब कैसा है। तो चलिए इसको कर लेते हैं असेंबल। दूसरी हो गया, दूसरी बार सारे असेंबल करके कर लेते हैं। इसे लगाने से पहले हमें इसका स्ट्रैप भी लगा लेना है।
दोस्तों ये हो चुका है पूरा तरह से असेंबल। एक बार ऑन करके देखते हैं इसको। दोस्तों ये ऑन हो गया है। इसकी एक बार चार्जिंग भी टेस्ट कर लेते हैं। देख सकते हैं चार्जिंग भी हो रहा है। दोस्तों इसकी करते हैं अब हम टेस्टिंग। देखते हैं इसकी बेस में कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है कि नहीं। एक गाना बजा लेते हैं LCS। देख सकते हैं दोस्तों पहले से काफ़ी इम्प्रूवमेंट है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मैं इस तरह की वीडियो बनाता रहता हूँ। और कमेंट करके बताएं कि आपको किस तरह की वीडियो पसंद है। मैं उस तरह की वीडियो बनाऊँगा। दोस्तों मैंने काफ़ी लोग मुझे देख रहे हैं लेकिन कोई सब्सक्राइब नहीं कर रहा। तो प्लीज़ अगर किसी भी तरह का सजेशन हो तो कमेंट में बताएं। मैं उसे इम्प्रूव करने की कोशिश करूँगा। थैंक यू दोस्तों।